आगे इस नंदन ब्लॉग में आपका स्वागत है। होली में कुछ प्लान बैठा रहे हैं हम लोग। नंचा लग रहा है पैसा वैसा तो नहीं है, चोरी करना होगा खस्सी बकरी। विशाल बताओ। अरे क्या करे, स्थिति बहुत खराब है भाई। लग रहा है खस्सी उसी उठाना पड़ेगा भाई। गाँव तो अपना ही है, मैनेज हो जाएगा। वार्ड मैनेज माई चुदा है, पहले पेट में तो जाने दीजिए, मैनेज बाद में होगा। वो तो ठीक है, खा ले भी, लेकिन बेकार भी नहीं। आप लोग भी बताइए कैसा प्लान है। बताइए पैसा वैसा नहीं है, क्या करे? बताइएगा अपना।